आज हमारे पास जो फ़ोन आया है 13 प्रो, आप देख सकते हो उसका कंडीशन क्या है। तो कस्टमर का ये कहना है कि इसका डाटा इम्पोर्टेंट है और स्क्रीन भी इसका डैमेज हो गया, पीछे बैक ग्लास भी इसका डैमेज हो गया है और फ़ोन अभी ऑन नहीं हो रहा है। तो चलिए खोल के पहले देख लेते हैं कि क्या प्रॉब्लम है। जब मैंने यूएसबी टेस्टर में देखा तो कुछ भी एम्पियर नहीं ले रहा है। तो अभी एक बार उसको ओपन करके देख लेते हैं। चलिए फ़ोन को ओपन कर लेते हैं। चलो मल्टीमीटर में क्या कंडीशन क्या दिखा रहा है वो देख लेते हैं। रिवर्स बायस और फॉरवर्ड बायस में देखो 312 310 ले रहा है। दूसरी साइड पे हम देखते हैं 375। तो ये यहाँ पे शॉर्ट ही दिखा रहा है। इसका मतलब मेरे को ये लग रहा है कि वीसीसी मेन लाइन ही शॉर्ट होगा उसका। एक बार चार्जिंग में उसका कुछ एम्पियर लेता है, वो तो लेगा ही नहीं क्योंकि ऑलरेडी शॉर्टिंग ही दिखा रहा है। फिर भी देख लेते हैं। चलो चार्जिंग में क्या है, डीसी वोल्ट में उसको सेट कर देता हूँ मल्टीमीटर को। अभी देख लेते हैं। ब्लैक प्रोब को ग्राउंड किया, रेड प्रोब से चेक करते हैं। देखो कोई भी एम्पियर नहीं दिखा रहा है, मतलब कुछ कुछ भी वोल्टेज नहीं दिखा रहा है, आप देख सकते हो। इसका मतलब ये वीसीसी मेन लाइन ही शॉर्ट है। एक बार डीसी पावर सप्लाई में चेक कर लेते हैं क्योंकि हमारे पास 13 सीरीज का प्रॉपर उसका केबल नहीं है। ये देखो शॉर्ट ही दिखा रहा है, यहाँ पे भी शॉर्टिंग ही दिखा रहा है। बिप बजर की आवाज़ आ रही है, देखो ये आप देख सकते हैं। ये देखो 0.30 कितना ले रहा है एम्पियर। इसका मतलब ये फ़ोन के अंदर शॉर्टिंग है। तो एक बार बीट मैप में जाके चेक कर लेते हैं कि उसका वीसीसी मेन लाइन कहाँ पे है। तो फिर हम वो वीसीसी मेन लाइन पे कोई कैप पे कोई भी बजर की आवाज़ आती है वो हम देख लेते हैं। चलो हम 13 प्रो का हमने बीप में ओपन कर लिया। अब देख सकते हैं वीसीसी मेन लाइन कहाँ पे वो हम देखनी है। ये सब वीसीसी मेन लाइन है। जहाँ जहाँ पे भी रेड मार्क टिक हो गया है वो वीसीसी मेन लाइन है। तो बाहर तो कोई है ही नहीं, कोई कंपोनेंट है ही नहीं, मतलब जो सील के अंदर ही है और दूसरा मदरबोर्ड के अंदर में है क्योंकि ये डबल डेकर मदरबोर्ड होता है। चलिए तो हम चेक कर लेते हैं वीसीसी मेन लाइन शॉर्ट दिखा रहा है कि नहीं। सबसे पहले क्या करेंगे, अगर कोई कैपेसिटर शॉर्ट होगा तो 1.8 1.5 एम्पियर से वो जल ही जाएगा। मैं उसको दे दूंगा तो पूरा मदरबोर्ड खोलने की ज़रूरत नहीं है। अगर 1.5 एम्पियर से नहीं जलता है तो फिर हमें पता चल जाता है कि कोई आईसी के अंदर ही शॉर्टिंग है। तो उसके बाद में क्या करेंगे, हमको वो मदरबोर्ड को सेपरेट करना पड़ेगा। वरना ज़्यादातर मैं बाहर से ही शॉर्टिंग को, जहाँ भी कैपेसिटर शॉर्ट होता है वो जगह पे ही बंद हो जाता है और हमारा फ़ोन चालू हो जाता है। अभी ये जो प्लेट है, प्लेट को ड्रिलिंग करना पड़ेगा और ड्रिलिंग करके फिर उसको वहाँ ऊपर से पतरा काट के फिर वहाँ पे हम चेक करेंगे वीसीसी मेन लाइन जो है क्या शॉर्ट है कि नहीं।
और फिर 1.5 एम्पियर दे के उसको, अगर कोई कैपेसिटर मान के चले, कोई कैपेसिटर शॉर्ट हो गया होगा तो वो जला देगा वहीं पे ही, तो हमारा ये काम हो जाएगा 1.5 एम्पियर देने से। अगर 1.5 एम्पियर दे देता हूँ उसके बाद में भी ये शॉर्टिंग नहीं निकलता है, उसका मतलब ये है कि इसके अंदर आईसी का ही फॉल्ट है। तो हमें फिर मदरबोर्ड को सेपरेट करना पड़ेगा। तो चलिए पहले है इसको हम ड्रिलिंग कर लेते हैं।
पहले हमें पतरे को निकाल दिया। अब हम चेक करेंगे वीसीसी मेन लाइन जो है वो शॉर्ट है कि नहीं, वो हम चेक कर लेते हैं। क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी जगह पे वीसीसी मेन लाइन जाती है, तो कोई एक कैपेसिटर पे हम चेक करेंगे कि क्या कभी वहाँ पे कोई बीप बजर की आवाज़ आती है। चलो, मल्टीमीटर को मैंने बजर रेंज में सेट कर दिया। अभी हम चेक करने जा रहे हैं वीसीसी मेन लाइन। ये देखो, ये बीप बजर की आवाज़ आ रही है, इसका मतलब है वीसीसी मेन लाइन ही शॉर्ट है। आप देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, 1.5 एम्पियर का उसको हाई पावर का झटका देंगे। अगर कोई कैपेसिटर उसके अंदर शॉर्ट हो गया होगा तो बंद हो जाएगा। देखो, मैंने रोजन प्लस लगा दिया। वन अभी हम उसको हाई पावर का झटका देने जा रहे हैं। जैसे मैंने दे दिया, आप देख सकते हो, ये दे दिया। अभी दिया, फिर भी अभी नहीं निकल रहा है। इसका मतलब है कोई आईसी ही शॉर्ट होना चाहिए। हमें मदरबोर्ड को ओपन करना ही पड़ेगा। अभी हमें पता तो चल गया कि कोई ना कोई आईसी ही शॉर्ट है। एक बार एम्पियर को बढ़ा के थोड़ा चेक कर लेते हैं। शायद ये इननेट आईसी के पास, स्टोरेज आईसी के पास गर्म हो रहा था। तो एक बार थोड़ा हाई पावर का झटका दे के देख लेते हैं कि यह रोशन फ्लक्स है वो पिघलता है कि नहीं। तो हमें लोकेशन मालूम पड़ जाएगा कि कहाँ से शॉर्टिंग हो सकता है, कौन सी आईसी से शॉर्टिंग हो सकता है। तो चले एक बार हाई पावर का झटका दे के देख लेते हैं। 2 एम्पियर पे सेट करके रखा है। ये देखो, यहाँ पे मतलब रोशन फ्लक्स पिघल गया। उसके नीचे ही शॉर्टिंग है। शायद मेरे ख्याल से उस साइड पे पावर आईसी या कोई दूसरी आईसी भी हो सकती है। तो एक बार क्या करते हैं, हम मदरबोर्ड को सेपरेट करके देखते हैं कि यह कहाँ से प्रॉब्लम है। तो चलो मदरबोर्ड को सेपरेट कर लेते हैं। हमने मदरबोर्ड को इसकी बॉडी से अलग कर लिया। अभी ये 5G एंटेना है। वो 5G एंटेना को कैसे रिमूव करना है, देखो मैं सोल्डर आयरन से ही रिमूव करूँगा। ये 5G एंटेना मैं रिमूव करने जा रहा हूँ। ये देखो, ये मैंने रिमूव कर लिया। सही है। अभी हम क्या करेंगे, मदरबोर्ड को सेपरेट करेंगे। ये आप देख सकते हो, नीचे वाली साइड है वो 13 का है, वो ऊपर वाली है 13 प्रो का है। तो हम क्या करेंगे, 13 प्रो में सेट कर लेते हैं। ये इससे क्या होगा, इससे हम सेपरेट करेंगे।
तो चलिए सेपरेट कर लेते हैं पहले। चलो मशीन को ऑन कर लेते हैं। ये मशीन को 220 या 230 की रेंज में सेट करके रखना है। अभी 200 की रेंज में सेट है। एक बार थोड़ा उसको हॉट हो जाने देते हैं। क्योंकि इसका जो पीपीडी है बहुत हार्ड होता है। चलो हम सेट कर ले 230 के आसपास में। ये मैंने सेट कर दिया है 230 के रेंज में। ये जो मदरबोर्ड होता है, जो 13 सीरीज होती है, जो इसके नीचे जो पेट होते हैं, जो लेयर होता है, और लेयर का जो बोल्ट होता है ना, जो पीपीडी वो यूज हो करते हैं कंपनी, वो बहुत ही हार्ड होती है। वरना अगर 11 प्रो मैक्स ऐसा कोई भी फ़ोन होता तो वो 200 की रेंज में ही हम उसको निकालने देते हैं। पर 13 सीरीज है, 230 तक हम जाने देते हैं। फिर उसका सीपी और दूसरे आईसी पे कुछ ज़्यादा असर नहीं होता। इसके लिए थोड़ा हीट बढ़ा के ये निकालने की कोशिश करते हैं। तो चलिए अभी वेट कर लेते हैं। ये उसका जब हॉट हो जाएगा तो फिर हम उसको सेपरेट करने की कोशिश करेंगे। ये देखो अभी हमने मदरबोर्ड को सेपरेट कर लिया। दोनों लेयर को हमने सेपरेट कर लिया। एक बार हम अपर लेयर में देख लेते हैं कि वो नीचे जब हमने ऊपर से चेक किया था तो फ्लक्स लगा के हमने चेक किया था कि नीचे की साइड पे वो फ्लक्स पिघल गया था। तो हमें दिखा रहा था कि नीचे की साइड ही शॉर्टिंग है। तो एक बार वही एरिया के अंदर जहाँ पे जो फ्लक्स पिघला था, उसके नीचे के साइड में जो एरिया है वहाँ पे हम रोज़न फ्लक्स लगा के चेक करेंगे कि ये कौन सी आईसी शॉर्ट है। क्योंकि अगर कैपेसिटर होता तो वो जल जाता, हमारा शॉर्टिंग निकल ही जाने वाला था। हमें पक्का पता है कि इसके अंदर कोई ना कोई आईसी ही शॉर्ट है। तो चलिए हम देख लेते हैं। हम रोशन फ्लक्स को लगा के देख लेते हैं। सबसे पहले मैं वो क्या करता हूँ, वो वीसीसी मेन लाइन अंदर के साइड में शॉर्टिंग दिखा रहा है। अभी सेपरेट करने के बाद वो हम देखते हैं। तो चलो देख लेते हैं। मल्टीमीटर को मैं बजर रेंज में सेट करता हूँ। इसके बाद में मैं थोड़ा जूम आउट करके आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ कि क्या हमारा अभी भी वीसीसी मेन लाइन शायद शॉर्ट ही होगा। तो एक बार मदरबोर्ड को दोनों लेयर को सेपरेट करने के बाद वो भी चेक करना होता है। आप देख सकते हैं ये बीप बजर की आवाज़ आ रही है। देखो ये वीसीसी मेन लाइन शॉर्ट ही है।
चलो तो एक बार हम क्या करते हैं, जिस एरिया में जो पिघला था वहाँ पे हम उसके नीचे की साइड पे हम रोज़न फ्लक्स लगा के हाई पावर का झटका देके हम देख लेते हैं कि ये कौन सी आईसी हीट हो रही है। चलो पहले हम रोज़न फ्लक्स लगा देते हैं। ये देखो हम रोज़न फ्लक्स को अप्लाई कर रहे हैं। अभी हमें पता चल जाएगा अगर कोई भी आईसी या कोई कंपोनेंट भी शॉर्ट होगा तो पता चल जाएगा। ये हमने रोशन फ्लक्स लगा दिया। अब हाई पावर का झटका देंगे। मैं अभी 2 एम्पियर में सेट करके रखा है। अभी 2 एम्पियर उसको अप्लाई करेंगे। देखते हैं कि कोई साइड पे रोशन फ्लक्स पिघलता है कि नहीं। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले ब्लैक प्रोब को मैं ग्राउंड करूँगा और ये जो बड़ा कैपेसिटर है वो वीसीसी मेन लाइन है जो 2 आईसी के ऊपर है, उसके ऊपर मैं अप्लाई करूँगा, तभी पता चल जाएगा। अभी देखो ये मैं देने जा रहा हूँ। मैं अच्छी तरह से पहले सेट कर लूँ मदरबोर्ड को तो आपको अच्छी तरह से दिखे। क्योंकि मेरे को भी माइक्रोस्कोप में देखना होता है, क्योंकि इतने छोटे छोटे कंपोनेंट ऐसे नहीं पता चलेगा। क्योंकि कई और जगह पे हाई पावर का झटका दे दूंगा तो फिर दूसरा कोई फॉल्ट हो जाएगा। अभी ये देखो मैं देने जा रहा हूँ। देखो मैंने दिया अभी। वो कंपोनेंट के ऊपर फ्लक्स है, इस साइड पे भी ग्राउंड उसका नहीं पकड़ रहा है अच्छी तरह से। इसको मैं थोड़ा सही से ग्राउंड को रख के फिर मैं देने की कोशिश करता हूँ। अभी दे रहा हूँ। देखो ये देख लिया, ये पावर आईसी ही शॉर्ट है, आप देख सकते हो। इसके अंदर ये पावर आईसी ही शॉर्ट हो गई थी। इसके लिए देखो इसके ऊपर के इसके नीचे ही है, जो नंद आईसी है इसके नीचे ही है, वहाँ पे पहले ओरिजिन फ्लक्स पिघल रहा था। अभी आप देख सकते हो तो हमें पक्का मालूम हो गया ये कि पावर आईसी का ही प्रॉब्लम है। एक बार और यहाँ पे भी देख लेते हैं कि यहीं पे यहाँ पे भी पिघला था, तो एक बार यहाँ पे भी रोजन फ्लक्स अप्लाई करके देख लेते हैं कि यहाँ पे कोई कंपोनेंट तो शॉर्ट नहीं है। सबसे पहले पावर आईसी हीट होता है कि कोई कंपोनेंट हो हीट होता है, एक बार वो भी हम चेक करेंगे। चलो फिर से मैं अप्लाई देने जा रहा हूँ 2 एम्पियर। नहीं पावर आईसी ही शॉर्ट है, हमें पावर आईसी ही चेंज करनी पड़ेगी। देख लो ये देख लिया मैंने किस तरीके से ये 13 प्रो के अंदर शॉर्टिंग निकाला। क्योंकि पहले मैंने यहाँ पे उसको स्क्रैच कर या ड्रिलिंग किया, उसके बाद में यहाँ से मैंने उसको हाई पावर का झटका दिया, तभी मेरे को पता चला कि अंदर के अंदर शॉर्टिंग है, अंदर लेयर के अंदर। तो फिर मैंने लेयर को सेपरेट किया। सेपरेट करने के बाद मैंने हाई पावर का झटका दिया कैपेसिटर पे वीटीयूएच जो वीसीसी मेन लाइन होती है वहाँ पे। तो फिर मेरे को पता चला कि ये पावर आईसी का ही प्रॉब्लम है। तो हम क्या करेंगे, अभी ये वीडियो बहुत ही लंबा हो जाएगा, तो इसके लिए मेरे को पावर आईसी रिप्लेस करनी पड़ेगी और उसके बाद में ये पूरी लेयर को रिवॉल्व करना है, क्लीन करके रिवॉल्व करना है। फिर ये लोअर जो मदरबोर्ड होता है उसके साथ उसको जॉइंट करके फिर मैं आपको कंप्लीट करके दिखाऊंगा। तो ये वेरी सुन उसका दूसरा पार्ट आएगा। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। थैंक यू।